बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करना कि सारे ठीक ठाक हो। सो मैं थोड़ा मेज़बान अब्दुल वहीद तुसा तक रहो अपना यूट्यूब चैनल AWM कश्मीर TV। तो दोस्तों अज नी वीडियो जी है असा हमारा एक जिगरी यार है खालिद हुसैन आफ किरबोली जनाब, इन्हें कहती है अपनी नवी गड्डी 2D सिलोन 2008 है जी 8 मॉडल ब्लैक कलर माशाल्लाह। इसनी खुशी अज मैं खाई रहा खालिद साहब को पार्टी। असा जनाब अज जाई रहा धानगली नेड़े टेड़ा असें स्टेशन ही लब्भा था मच्छी की है मैं डिमांड इन्हें के जनाब वाली के गड्डी खुशी तुम असें खवा लो मच्छी। दिहाड़ा अगे पिछा करने से मैं नहीं इसकी नेड़े मुकाना चाहिए ना, ज़िंदगी में पता को नहीं नेक कम में देर नहीं करनी चाहिए। खालिद साहब जनाब असा की बड़ी खुशी हुई है कि गड्डी कहती है ब्लैक कलर विच 2D सिलोन जनाब वाली 2008 मॉडल माशाल्लाह A1 कंडीशन। इसमें जरा रूम है दोस्तों तुम की नज़र अशनाई होती है कि माशाल्लाह बड़ी खूबसूरत गड्डी है। तो असा इस वे निकले पे रट्टे के मुकाम विचों तो धनगली वाली तरफ साढ़ा आया सफ़र। तो नाल ही तुसा की जनाब जो रोड का ब्लॉग है धनगली थोड़ी ये भी तुसा की बैक कैमरे की मदद नाल दसने धनगली तक ना जड़ा सारा सफ़र है माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत व्यू। तो जुमे ना दिहाड़ा जुमे नमाज पढ़ी तो जनाब असर ना टाइम तकरीबन नज़दीक ही है। तो रस्ते इंशाल्लाह असर की नमाज भी अदा कर सा। तो फिर असा आस्ते आस्ते शाम ने टाइम पहुँची जैसा धानगली जिथे खालिद साहब तो मैं इरादा असा किया अल्लाह खैर करे। तो खैर मेरी अल्लाह असा की पंचायत असा जनाब जो मच्छी का प्रोग्राम है ये पार्टी है दावत है जनाब खालिद साहब की तरफों स्पेशली माड़े वास्ते। बाकी जनाब संगी साथी जोड़े साढ़े चैनल पर पहली बार आए उन्होंने रिक्वेस्ट है कि साढ़े चैनल की सब्सक्राइब जरूर करो। तो नाल ही बेल आइकन बटन भी जरूर दबाओ ताकि सारी अपलोड होने वाली हर नवी वीडियो जी है तुसा तक आसानी नाल पहुँच सके। उम्मीद कर सके अज की वीडियो तुसा की ऐसी पसंद। जनाब मैं तुसा नाल गड्डी ने भी दर्शन करा सा। तो फिलहाल असा दसने कि बैक कैमरे की मदद नाल गडियाल टू धानगली बाई रोड वलाग। दोस्तों इस वेले असा रटा क्रॉस करी तो स्पीलानी बन्नी ने करीब तो गुजरने पे तो इत्थे साढ़े खब्बे हत्थ गौरमेंट हाई स्कूल है। तो इत्थे हुण साढ़े सज्जे हत्थ पर दोस्तों ये बाईपास है डडियाल बाईपास जड़ा कि डडियाल की क्रॉस करी तो अगे मिले वाली जगह पर उत्थे जाई तो ये बाईपास मिलना है। दोस्तों ये जी संगी खब्बे हत्थ जगह नज़र अशनी भी है ये प्लाटिंग जी कोई नज़र अशनी भी है। इत्थे हमारी इंफॉर्मेशन मुताबिक एक नवा मैरिज हाल उसकी तामीर होने वाली है। इत्थे कम जोर शोर नाल जारी है। ये स्पीलानी बन जी है इसने पर मस्जिद है स्कूल है इसने बिल्कुल निचले हिस्से विच ये मैरिज हाल जी कोई तामीर है इत्थे होने वाली है। दोस्तों इस वे अस पहुँची आए हैं खुर्द पीरा
दरियाल आज़ाद कश्मीर ने एरिए विच ते एह गड्डी साढ़े यार ने 2D सलोन 2008 जनाब ब्लैक कलर स्क्रीन की मारने बेटा की खुर्द पीराना एरिया दरियाल आज़ाद कश्मीर गड्डी है संगियो जिसनी पार्टी खाने वास्ते असा जाई रहा धनगली ने मुकाम पर आज प्रोग्राम है सारा फ्राइड फिश खाने ना तो अल्लाह खैर करे तो दुआ है कि असा दोस्त जिसनी बड़ी देरीना ख्वाहिश अल्लाह पाक पूरी की है तो अल्लाह पाक इन्हें सलामत रखन तो इन्होंने बाकी भी जड़ियों की रहनियाँ ख्वाहिशां अल्लाह पाक पूरियां फरमान आमीन या रब्बिल आलमीन। असा हुण सरखी ने मुकाम तो गुजरने पे तो साढ़े खब्बे हत्थ पर है जनाब चीफ जस्टिस यूनुस सरखवी साहब ना मज़ार जिन्होंने तलक सी है सरखी तहसील डडियाल आज़ाद कश्मीर नाल।
दोस्तों तुसां तकने पियो कि असां इस वेले धानगली पुल उपर पहुंची आए हैं, जड़ा कि पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर दोवां की आपस विच लिंक करना है। और ये तहसील डडियाल, आज़ाद कश्मीर और कलर सईदा पाकिस्तान या रावलपिंडी पाकिस्तान इन्हां के आपस विच लिंक करना है। तो दोस्तों असां हुण अपनी मंजिल पर पहुंचे हैं। दोस्तों असां शायद मच्छी फरोश ऑफ धानगली पाकिस्तान उसने ठीक पर मौजूद हाँ। तो माशेर किंदा जनाब 2 किलो। तो हुण शायद सब करसन इसकी फ्राई। दोस्तों मच्छी फ्राई हुई तो आई गई है। तो असा हूँ शुरू करने तो आई जो बिस्मिल्लाह कर दो तुसा भी। तो हूँ संगियों को करसा इजाज़त। अल्लाह सुनने वाला है ज़िंदगी रही है। अगली वीडियो चो सी मुलाकात। रब राखा, खुदा हाफिज़।